ई वेस्ट बोल के लोगों को चुतिया बनाना बंद करो। कुछ नहीं यार, जस्ट शोफ था, शोफ के लिए मैंने ले लिया। अब सोच रहा हूँ मैं क्यों लिया इसको। 46,000 वॉच को आप 3,000 में बेचोगे? अगर मैं आपको बोलूँ आईफोन हर साल सेम ही फोन बनाता है, थोड़े बहुत माइनर चेंजेस के साथ, पीपल आर टू मटेरियलिस्टिक दिस डेज। हेलो, नमस्कार, वेलकम टू वन मोर वीडियो ऑफ Swastik Das, and today I'm going to talk about Apple products. Yes, you heard me correct. Today I'm going to talk about Apple products and why you shouldn't buy or upgrade to a new iPhone or iWatch or Apple MacBook or tablets within a year, or at least I would say within 1 year and a half. If you know, I am a vivid user of Apple product. I watch, iPhone, I have a MacBook, I have an iTab. Now, why I am suddenly making this video on why not to upgrade to different models within a year or within a year and a half? Ek achha topic hai to discuss karne ke liye, because people are too materialistic these days. People are just throwing up money just to buy something new in the market. But do you actually think this is gonna be any use? Now suppose you are buying an iPhone 13, 14, 15, now it's iPhone 16, correct? All the phones are good, superior technologies, the chip is A-class, the memory is faster, the processing is faster, you can do multitasking, the camera quality is decent enough. What if Apple iPhone launches a phone every single year with same features with slightest difference? अगर मैं आपको बोलूँ iPhone हर साल सेम ही फोन बनाता है, थोड़े बहुत माइनर चेंजेस के साथ, how will you feel? How will you feel if you find your iWatch or tablets are mostly similar size, similar fashion, more or less same technology, very marginal difference to a layman's eyes? How do you feel? The answer is correct. If you see this watch, right, I purchased in 2022 or 23, early 23 I will say. Ye mereko pada tha 46,000, but you know what's the resale value of this watch? 3,000 rupees. Yes, you heard me correct. Recently, I went to a Apple store to purchase a new watch, but I thought let's resell my old one because I don't want to keep a pile of watches at my house. You know how much price did he give me? Let me show you. This watch, perfectly fine mint condition. No scratches, nothing. That just sell wala guy gave me a price of 3,000 rupees. Main kaha, uncle, 3,000 rupees to mera aise taxi mein chala jayega yaar. 46,000 watch ko aap 3,000 mein bechoge? See, I understand. Companies like Just Sell, Casify, they take our old watches, they clean it, they refurbish it, and sell it in the open market as second-hand goods. पर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि आप 46,000 वॉच को आप 3,000 में खरीद रहे हो। ये कहां का लॉजिक है यार? ये हम लोग मैथ्स थोड़ा समझ में नहीं आया मेरे को। आई डिडंट अंडरस्टैंड द मैथ्स। ये कैसे हो गया? 40,000 के प्रोडक्ट को आप 3,000 में खरीद के 10,000 में मार्केट में सेकंड हैंड बेच रहे हो, तो लॉस तो मेरा ही हुआ ना। चलो, अपने प्रॉफिट कमाया, 6-10,000 अपने से मार्जिन रख के अपने प्रॉफिट कमा लिया। बट मेरा घड़ी जो मैं लिया था 46,000 में, या लेट्स से 54,000 में कुछ जीपीएस सेलुलर, मैंने तो लॉस किया ना। आई एम एट लॉस, राइट? दिस वॉच इज एक्टिंग परफेक्टली फाइन, तो उसका 3,000 रिसेल वैल्यू छोड़ो। आईफोन 15 एक साल हुआ है, मेरे को थोड़ा क्रेज चला कि चलो मैं भी जाता हूँ आईफोन स्टोर में और जाके वहाँ पे नया नया वॉच देखूंगा, नया फोन लूंगा। जस्ट फॉर अ फन फैक्ट, आई वेंट टू आईफोन स्टोर टू गेट अ
रीसेल वैल्यू, एटलीस्ट जान लो उसकी वैल्यू क्या है। दे गेव मी वैल्यू ऑफ 34,000। तो मैंने पूछा 34 क्यों, अब लिया था 79,000 में। यू नो व्हाट्स द आंसर दे गेव मी, क्या सर नया फोन आया है, पुराना फोन का क्या करोगे, छोड़ दो उसको यार, फोन देखने वाला है। दिस इज नॉट द वे वी एक्सपेक्ट एन आंसर टू सेल ऑफ आवर ओल्ड फोन्स। ये फोन बढ़िया है, अभी भी एक साल दो साल और चलेगा, बट डजंट मीन कि मैं इसको बेच दूँ। द आंसर इज नो। तो इतना महंगे फोन, इतने महंगे वॉचेस, टैबलेट्स का खरीद के मेरे को क्या मिला? कुछ नहीं यार, जस्ट शो ऑफ था, शो ऑफ के लिए मैंने ले लिया। अब सोच रहा हूँ मैं क्यों लिया इसको। मैं कोई चीज यूज कर रहा हूँ वन ईयर, टू ईयर्स, लेट्स से टू थ्री ईयर्स और थोड़ा एक्स्ट्रा, एंड इसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट दैट इज फाइन, आई वॉज यूजिंग इट परफेक्टली फाइन। मैं काम पर यूज किया, वीडियो एडिटिंग यूट्यूब पे डाला मैंने, वो सब ठीक है। इफ आई वॉन्ट टू सेल ऑफ दिस ओल्ड प्रोडक्ट्स, उसका डिप्रिसिएशन वैल्यू क्या इतना हाई होता है, 80% हाई? तो भैया आप ये पुराना सामान लेना ही छोड़ दो, कोई बात नहीं, एक दूसरा अलमीरा खोल दूंगा, उसमें अपना फोन, टैबलेट, घड़ी, लैपटॉप सब रखना चालू कर दूंगा। एंड व्हाई वुड आई बाय अ न्यू आईफोन और न्यू वॉच और न्यू टैबलेट, बिकॉज आपको पुराना वाला भी उतना ही स्ट्रांग था, वो भी चल ही रहा है अभी। एंड पीपल आर क्रेजी दिस डेज। जब एक एप्पल स्टोर खुला, सुबह के लोग 8 बजे से वहां पर लाइन अप लगा रहे, क्यों, किस लिए? एक फोन ही तो है, एक चिप एक्स्ट्रा है, थोड़ा स्लाइडर है, आईफोन 16 की बात करो, इतना क्रेज किसके लिए? द फर्स्ट वन टू बाय आईफोन 16, ये कोई रिकॉर्ड है? ऊपर से मीडिया वाले मुंह पे माइक डाल लेते हैं, देखिए ये बंदा पहला बंदा, फर्स्ट मैन टू बाय आईफोन 16 इन इंडिया। व्हाट द हेल यार, लॉजिक तर्क वितर्क अब ऊपर से जा रहा है। पीपल आर जस्ट गोइंग क्रेजी दिस डेज। पैसा है वेस्ट करने के लिए तो कुछ अच्छा काम वेस्ट करो, माँ बाप पर यूज करो, फैमिली पे लगा लो, स्टॉक्स में लगा लो, IPS खरीद लो, ये सब चोचलेबाजी है अमीरों का। इवन इट गोज फॉर मी टू, बट आई गोट ए शॉक ऑफ माई लाइफ यस्टरडे। आई मीन बेंगलुरु, एंड जो हुआ मेरे साथ कल दैट्स हिलेरियस। 3,000 40,000 का माल का एक साल के अंदर, इट्स टू स्टूपिड। खैर लोग तो खरीदने वाले हैं और खरीदेंगे भी। मेरा काम है बस बोलना। आई विल कीप ऑन सेइंग दिस गुड थिंग्स एंड यू शुड हियर मी आउट। खैर हाँ, एक और बात, कंपनीज लाइक कैशिफाई, जस्ट सेल या कोई अदर रिफर्बिश कंपनीज है जो आप सब प्रोडक्ट लेके मार्केट में ओपन एंड बेचता है, उनसे बोलो भैया सामान का वैल्यू अगर ठीक से लगाओ आप उसको इतना नीचे बोली नहीं लगा सकते हो। बाय योर प्रोडक्ट फ्रॉम समवन, डू नॉट पिच योर प्राइस सच ए लो वैल्यू कि सामने वाला बेचने से ही मना कर दे। क्या बोलते हैं उसको आप लोग, ई वेस्ट, करेक्ट? ठीक है, ई वेस्ट बोल के लोगों को चुतिया बनाना बंद करो। मुझे पता है ये घड़ी अभी एक दो साल और चलेगा, जब चलना बंद कर देगा आई थ्रो इट आउट इंस्टेड ऑफ गिविंग इट टू यू गाइस। तो ई वेस्ट बोल के, जो ई वेस्ट बोल के छोड़ो यार, क्या ही बोलना आप लोगों। एनीवे कीप वॉचिंग दिस वीडियो एंड इफ यू फील लाइक डूइंग मोर फ्रॉम अस प्लीज लेट मी नो। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट्स में प्लीज़ बोलना मेरे को, ठीक है? थैंक यू एंड हैव अ ग्रेट डे।